ये किसने भेजा जी आपको? 490 रुपए हैं जी? 490 किसने भेजा है आपको? पंजाब गवर्नमेंट ने? गवर्नमेंट की तरफ से आए हैं। गवर्नमेंट की तरफ से पीछे से गवर्नमेंट ने भेजा है। गवर्नमेंट ने भेजा है ना? ठीक है। आज पूरे ये ब्योर में जी आटा तकसीम हो रहा है पोलिंग डे वाले दिन, और ये पंजाब गवर्नमेंट ने भेजा है इनको। ये ब्योर चौक में जी, ये आप देख सकते हैं जी, ब्योर चौक में जी ये आटा तकसीम कर रहे हैं पोलिंग वाले डे।